ਸਨੇਹਾ ਦਊਂਗੇ ਲਿਸਨਰਸ ਦੇ ਲਈ ਜਾਂ ਉਹਨਾਂ ਲੜਕੀਆਂ ਦੇ ਲਈ ਜਿਹੜੀਆਂ ਇਸ ਖੇਤਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਝ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਅੱਗੇ ਵਧਣ ਲਈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਿਰਫ ਮਜ਼ਬੂਤ ਇਰਾਦੇ ਨੇ ਇੱਕ ਦੂਸਰੇ ਦਾ ਸਹਿਯੋਗ ਕਰਕੇ ਇੱਕ ਦੂਸਰੇ ਦੇ ਕੰਮ ਆ ਕੇ ਇੱਕ ਅੱਛੇ ਆਰਟਿਸਟ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜੈਲਸ ਨਾ ਹੋ ਕੇ ਬਲਕਿ ਇੱਕ ਦੂਸਰੇ ਨੂੰ ਸਮਝਾ ਕੇ ਆਪਾਂ ਜਦੋਂ ਅੱਗੇ ਵੱਧਦੇ ਨੇ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਜਿਹੜਾ ਕਦਮ ਹੁੰਦਾ ਜੀਵਨ ਦਾ ਜਦੋਂ ਬਹੁਤ ਲੋਕ ਐਸੇ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਜੁੜ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਹਮੇਸ਼ਾ ਮੈਂ ਹਰ ਔਰਤ ਨੂੰ ਹਰ ਬੇਟੀ ਨੂੰ ਜੀਨੀਅਸ ਵੂਮੈਨ ਕਹਿੰਦੀ ਹਾਂ ਕਿਉਂਕਿ ਅੱਜ ਉਹਦਾ ਜਿਹੜਾ ਖੇਤਰ ਹੈ ਨਾ ਬੜਾ ਵਾਸਟ ਹੋ ਗਿਆ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਤਰੱਕੀ ਦੇਖ ਕੇ ਮਨ ਖੁਸ਼ ਹੁੰਦਾ ਬਹੁਤ ਪਰ ਇੱਕ ਮੇਰੇ ਹਮੇਸ਼ਾ ਅੰਦਰ ਇਹ ਗੱਲ ਚੱਲਦੀ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਇੱਥੋਂ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਣ ਲਈ ਉਹਨੂੰ ਕਿੰਨਾ ਸੰਘਰਸ਼ ਕਰਨਾ ਪਿਆ ਹੋਏਗਾ ਇਹ ਸੰਘਰਸ਼ ਸਿਰਫ ਉਹ ਜਾਣਦੀ ਹੈ ਜਾਂ ਜਿਹੜਾ ਉਹਦਾ ਸਹਿਯੋਗ ਕਰਦੇ ਨੇ ਉਹ ਜਾਣਦੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਸੱਚੀ ਮੁੱਚੀ ਉਹਨੂੰ ਸਮਝਦੇ ਨੇ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਦੂਸਰੇ ਪਾਸੇ ਫੌਜੀ ਵੀਰ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮੈਨੂੰ ਕਈ ਵਾਰੀ ਕਾਲ ਆਉਂਦੇ ਸੀ ਜਾਂ ਮੈਸੇਜ ਆਉਂਦੇ ਸੀ ਕਿ ਮੈਡਮ ਤੁਹਾਡਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਤੁਹਾਡੇ ਗੀਤ ਸਾਨੂੰ ਸੁਣ ਕੇ ਨਾ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਪਰਿਵਾਰਾਂ ਦੇ ਨੇੜੇ ਹਾਂ ਕਿਉਂਕਿ ਮੇਰੀ ਆਦਤ ਸੀ ਕਿ ਫੌਜੀ ਵੀਰਾਂ ਲਈ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਕੰਪੇਅਰਿੰਗ ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਡਾ ਆਰਮੀ ਬੈਕਗਰਾਊਂਡ ਸੀਗਾ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਸੀ ਕਿ ਫੌਜੀ ਵੀਰਾਂ ਦੀ ਕੀ ਸਮੱਸਿਆਵਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਜੇ ਆਪਾਂ ਔਰਤ ਨੂੰ ਮਾਈਨਸ ਕਰ ਦਈਏ ਨਾ ਘਰ ਵਿੱਚੋਂ ਬਾਹਰ ਦੀ ਗੱਲ ਮੈਂ ਬਾਅਦ 'ਚ ਕਰਾਂਗੀ ਜੇ ਆਪਾਂ ਉਹਨੂੰ ਮਾਈਨਸ ਕਰ ਦਈਏ ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਪਰਿਵਾਰ ਜ਼ੀਰੋ ਨੇ ਸਾਡੇ ਬੱਚੇ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਾਵਾਂ ਹੀ ਪਾਲਦੀਆਂ ਪੋਸਦੀਆਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਛੋਟੀ ਛੋਟੀ ਗੱਲ ਦਾ ਧਿਆਨ ਰੱਖਦੀਆਂ ਨੇ ਔਰ ਜੀਵਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਘਰ ਬਾਹਰ ਨੂੰ ਬੈਲੈਂਸ ਰੱਖ ਕੇ ਆਪਣੇ ਕਿਉਂਕਿ ਦੌਰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਨਾ ਕਿ ਔਰਤ ਨੂੰ ਬਾਹਰ ਵੀ ਅੱਜ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਪੈ ਰਿਹਾ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬੈਲੈਂਸ ਰੱਖ ਕੇ ਉਹਨੇ ਆਪਣੇ ਪਰਿਵਾਰ ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਵਧਾਉਣਾ ਕਿਉਂਕਿ ਪਰਿਵਾਰ ਹੀ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਕੜੀ ਹੈ ਇੱਕ ਬੇਸ ਮੰਨਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਕਿਸੇ ਵੀ ਸਮਾਜ ਦੀ ਤਰੱਕੀ ਦਾ HSN TV ਦੇ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਜੁੜੇ ਹੋ ਮੈਂ ਹਾਂ ਸ਼ੀਤਲ ਠਾਕੁਰ ਅੱਗੇ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅੱਜ ਵੀ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਖਾਸ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਦੇ ਨਾਲ ਮੁਲਾਕਾਤ ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਇਹ ਖਾਸ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਆਵਾਜ਼ ਦੀ ਦੁਨੀਆ ਦੀ ਉਹ ਮਲਿਕਾ ਹੈ ਉਹ ਕੋਇਲ ਹੈ ਜਿਹਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਨੇ ਲੱਖਾਂ ਲਿਸਨਰਸ ਨੂੰ ਸੁਣਨ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਮੋਹਿਤ ਕੀਤਾ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਆਕਾਸ਼ਵਾਣੀ ਦੀ ਕਿਉਂਕਿ ਆਲ ਇੰਡੀਆ ਰੇਡੀਓ ਇੱਕ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਅਦਾਰਾ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਆਵਾਜ਼ ਦੀ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਵਾਜ਼ ਦੇ ਰਾਹੀਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਕਾਇਲ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਰਿਹਾ ਔਰ ਕਈ ਦਸ਼ਕਾਂ ਤੱਕ ਲੋਕ ਆਕਾਸ਼ਵਾਣੀ ਨੂੰ ਸੁਣਦੇ ਵੀ ਰਹੇ ਨੇ ਅਤੇ ਅੱਜ ਵੀ ਜ਼ਿਹਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਰ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਹਰ ਇੱਕ ਅਨਾਊਂਸਰ ਹਰ ਇੱਕ ਕੰਪੇਅਰਰ ਯਾਦ ਹੈ ਜਦੋਂ ਵੀ ਆਕਾਸ਼ਵਾਣੀ ਦੀ ਸਿਗਨੇਚਰ ਟਿਊਨ ਤੋਂ ਦਿਨ ਦੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਹੁੰਦੀ ਸੀ ਤਾਂ ਲੋਕ ਆਪਣੀਆਂ ਘੜੀਆਂ ਨਹੀਂ ਸੀ ਵੇਖਦੇ ਸਿਰਫ ਰੇਡੀਓ ਦੀ ਧੁੰਨ ਤੋਂ ਆਪਣੇ ਦਿਨ ਦੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਕਰਦੇ ਸੀ ਸੋ ਉਸ ਵਕਤ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਦੀ ਦੁਨੀਆ ਦੀ ਇਸ ਮਲਿਕਾ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਸਲਾਮ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਔਰ ਆਓ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ HSN TV 'ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਸਵਾਗਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਮੈਡਮ ਦਾ ਨਾਮ ਹੈ ਕਮਲੇਸ਼ ਗੁਲਾਟੀ ਮੈਮ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ ਸਾਡੇ ਚੈਨਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੀ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸਵਾਗਤ ਤੁਹਾਡਾ ਸ਼ੀਤਲ ਔਰ ਬਹੁਤ ਹੀ ਅੱਛਾ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਅੱਜ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਾਂਗੀ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਮੁਲਾਕਾਤ ਕਰਾਂਗੀ ਦੇਖੋ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਤਾਂ ਕਰਨੀ ਪੈਣੀ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਕਿਤੇ ਵੀ ਕਿਸੇ ਮੰਜ਼ਿਲ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਾਉਣ ਲਈ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਕਰਨੀ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਪਰ ਅੱਜ ਮੈਨੂੰ ਸ਼ੀਤਲ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਮੁਲਾਕਾਤ ਕਰਕੇ ਇੱਕ ਅਲੱਗ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਆਨੰਦ ਆਉਣ ਵਾਲਾ ਹੈ ਆਨੰਦ ਆਉਣਾ ਵੀ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਇੱਕ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੈਰਾਨੀ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਅਸੀਂ ਮਾਧਿਅਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਜ ਬੈਠੇ ਹਾਂ ਚਾਹੇ ਉਹ ਟੀ ਵੀ ਹੈ ਚਾਹੇ ਉਹ ਰੇਡੀਓ ਹੈ ਦੋਨੋਂ ਹੀ ਅਸੀਂ ਇਸ ਖੇਤਰ ਦੇ ਨਾਲ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਜੁੜੇ ਹੋਏ ਹਾਂ ਔਰ ਇਸ ਖੇਤਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਉਪਲਬਧੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਕਿਸ ਅੰਦਾਜ਼ ਦੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਲੋਕਾਂ ਨਾਲ ਜੁੜਦੇ ਹਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ ਵੀ ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਕੁਝ ਸਿੱਖਣਾ ਜੀ ਸ਼ੀਤਲ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅੱਜ ਇੱਕ ਮੇਰੇ ਲਈ ਇੱਕ ਨਵਾਂ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਹੈ ਕਿ ਅੱਜ ਤੱਕ ਮੈਂ ਸ਼ਾਇਦ 30 ਸਾਲ ਤੱਕ ਆਕਾਸ਼ਵਾਣੀ ਜਲੰਧਰ ਨਾਲ ਜਿਹੜੀ ਜੋਬ ਵਿੱਚ ਰਹੀ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਬਹੁਤ ਪਿਆਰੀਆਂ ਪਿਆਰੀਆਂ ਸ਼ਖਸੀਅਤਾਂ ਨਾਲ ਮੁਲਾਕਾਤ ਕੀਤੀ ਪਰ ਮੈਨੂੰ ਅੱਜ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਅਜੀਬ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਵਾਲ ਪੁੱਛਣੇ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਅੱਜ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਸਵਾਲਾਂ ਦੇ ਜਵਾਬ ਦੇਣ ਲਈ ਮੈਨੂੰ ਤਿਆਰ ਰਹਿਣਾ ਪੈਣਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਸ ਕਾਰਨ ਵੀ ਅਜੀਬ ਲੱਗਦਾ ਪਿਆ ਕਿਉਂਕਿ ਨਾ ਤੁਸੀਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਸਵਾਲ ਪੁੱਛੇ ਨੇ ਇੰਟਰਵਿਊਜ਼ ਕਈ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਵਿਅਕਤੀਆਂ ਨਾਲ ਸਟਾਰਸ ਦੇ ਨਾਲ ਸੈਲੀਬ੍ਰਿਟੀਜ਼ ਦੇ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ ਪਰ ਤੁਸੀਂ ਅੱਜ ਖੁਦ ਸਟਾਰ ਹੋ ਔਰ ਤੁਹਾਡੀ ਇੰਟਰਵਿਊ ਮੈਂ ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੀ ਹਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੀ ਹਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅੱਜ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਇੰਟਰਵਿਊ ਦੇਣ ਦੇ ਟਾਈਮ 'ਤੇ ਕਿੱਦਾਂ ਦਾ ਲੱਗਦਾ ਪਿਆ ਸ਼ੀਤਲ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਮੈਂ ਇਹ ਕਹਾਂਗੀ ਕਿ ਆਕਾਸ਼ਵਾਣੀ ਜਲੰਧਰ ਨੇ ਜੋ ਮੈਨੂੰ ਜਿਸ ਮੁਕਾਮ 'ਤੇ ਪਹੁੰਚਾਇਆ ਤੁਸੀਂ ਸਟਾਰ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ ਆਕਾਸ਼ਵਾਣੀ ਖੁਦ ਆਪਣੇ ਆਪ 'ਚ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਹੀ ਵੱਡਾ ਸੂਰਜ ਦਾ ਕੰਮ ਕਰਦਾ ਹੈ ਜੋ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਮਨਾਂ ਵਿੱਚ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਦਿਲਾਂ ਵਿੱਚ ਰੌਸ਼ਨੀ ਭਰ ਦਿੰਦਾ ਔਰ ਸੱਚੀ ਮੁੱਚੀ ਆਕਾਸ਼ਵਾਣੀ ਮੇਰੀ ਜਿੰਦ ਜਾਨ ਹੈ ਉਸਨੇ ਮੈਨੂੰ ਸਿਖਾਇਆ ਕਿ ਜੀਵਨ ਵਿੱਚ ਹਰ ਕਦਮ 'ਤੇ ਹਰ ਪਲ 'ਤੇ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਧਿਆਨ ਰੱਖਦੇ ਹੋਏ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅੱਗੇ ਵਧਣਾ ਹੈ ਔਰ ਇਹ 30 ਸਾਲ ਦਾ ਸਫ਼ਰ ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹਾਂਗੀ
कि 1992 च मैं आकाशवाणी के वेड़े च कदम रखिया सी और बड़ी घबराई हुई सी, बड़ी ही एक अलग तरह का प्रेशर सी कि किस तरह आकाशवाणी का जिहड़ा ये सफ़र है किस तरह शुरू करा। हालांकि इहदी बैकग्राउंड मैं तुहानूं बाद च गल करदी आ, पर उस वेले लक्ष्मीन्द्र चोपड़ा जी साडे स्टेशन डायरैक्टर सन, उस तों बाद जिहड़ा आखिरी जदों मैं रिटायर हुई तां मैडम संतोष जी साडे प्रोग्राम दे हैड सन आकाशवाणी जलंधर दे। इह जिंदगी दा सफ़र जिहड़ा 30 साल जिहड़े ने बहुत ही कीमती समां रिहा मेरे लई और बहुत ज़्यादा इस नूं सी आनंद लिया और लोगों के मना विच सानू ये गल सिखाई गई सी आकाशवाणी दे वेड़े। लक्ष्मीन्द्र चोपड़ा जी ने सानू दस्या जदों पहली बार सी उन्होंने मिले कि आप कभी भी ये मत सोचना कि आपको कोई सुनता नहीं है, रेडियो को कोई सुनता नहीं है, ये भावना बिल्कुल भी नहीं रखनी, बल्कि ये सोचना है कि कोई एक कान आपको सुन रहा है, आपने उसके लिए बोलना है, वो कोई भी हो सकता है। तो उस हिसाब से हमने जो है मैं कोशिश ये की थी कि अपने आप को एक लेमैन की तरह एक ग्राउंड लैवल से एक आम आदमी जिहड़ा है उहदे मन नाल किस तरह जुड़िया जा सकता है, मैं हमेशा अपना प्रोग्राम इस तरह पेश करने की कोशिश की थी। तो मैम इन्ने तुसी प्रोग्राम दिते है ना, 30 साल का तुहाडा रेडियो का सफ़र रहा, गीतां दा सफ़र रहा, और जिद्दां दा प्रोग्राम होना उस तरह की कंपेयरिंग करनी, उस तरह के गीत लगाने, काम करते लोग भी सुनते हैं तुहानू, जिहड़े घर च बैठियां औरतां ने वह भी सुनदियां ने, कई तरह के रेडियो तो प्रोग्राम जिहड़े प्रजेंट होंदे रहे, किद्दां तैयारी करके जाते होंगे सी या फिर मतलब हैबिट हो गई सी, पता ही सीगा कि मैं कुछ ना कुछ कर ही जाना हर बार। शीतल जी जिहड़ा साडा जीवन है ना, इहदे विच जदों असीं विचरदे आं बचपन तो लैके जवानी तक असीं बहुत कुछ सीखते हैं, जे असीं सीखना चाहिए तो मैं सीखिया कि मेरे नानके सी जिहड़े वो किसानी नाल संबंध रखते सन, दादके मेरे बहुत पढ़े लिखे सी, हाईली एजुकेटेड, बहुत अच्छिया अहुदियां ते रहे, और जे असीं मेरे पापा आर्मी सीगे जिस तरह BSF विच रहे, उस तो बाद BSF विच कमांडर रिटायर होए, उन्होंने सानू हर जगह जिथे भी साड़ी ट्रांसफर हुंदी सी अलग अलग तरह के लोगों विच विचरना असीं सीखिया, और हमेशा रेडियो ते चीज़ा मेरे बहुत काम आई। मैं जदों भी आकाशवाणी की जिहड़ी चेयर है ना साडे स्टूडियो दी उत्थे बैठ जांदी सी तां एक अंदर एक अलग तरह का माहौल जिहड़ा बन जांदा सी, जिहदे विच मैं जे मैं गल कर रही हाँ खेतीबाड़ी के प्रोग्राम से तो मैं किसान नाल जुड़ी गल करनी उहदियां की समस्यावां ने, जे असीं परिवारिक तौर पर जिस तरह साडा वसदे वेले प्रोग्राम बहुत ही प्यारा प्रोग्राम है औरतों लिए वो बनाया जाता है, जिहदे विच असीं उहनां दीआं मुश्किलां नूं, उहनां दीआं प्राप्तियां नूं, उहनां दे जीवन विच आउण वाले जिहड़े पड़ा ने उन्होंने किस तरह उन्होंने सर करना है, और जीवन दे विच घर बार नू बैलेंस रख के अपने, क्योंकि दौर इस तरह का ना कि औरत नू बार भी अज कम करना पै रहा, किस तरह बैलेंस रख के उन्हें अपने परिवार नू अगे वधाउणा, क्योंकि परिवार ही एक बहुत वड्डी कड़ी है, एक बेस मनिया जाता है किसी भी समाज की तरक्की का। और जे असी बच्चों का प्रोग्राम करते सर नन्ने मुन्ने बच्चों की सोच की होंगी है, असी उन्होंने भावनावान जुड़ के सामने बैठे बच्चे जोड़े मुस्कुराते उन्होंने देख के उन्हों की मुस्कुराहट देख के तो साड़ा दिल करता है कि सच्ची असी इन्हों वर्गे बन जाइए। हालांकि जीवन ये सिखाता है कि एक आम भोले बच्चे की तरह थोड़ा मन होना चाहिए, बिल्कुल स्वच्छ तो निर्मल, जिस कोई वैर भाव नहीं, कोई भेदभाव नहीं, कोई बुराई नहीं, और असी उन्हों बनाना है, और आकाशवाणी ये काम करता है बच्चों नू एक सही मार्गदर्शन करता है, औरतों का सही मार्गदर्शन करता है, किसानों का सही मार्ग, कोई भी खेतर लै लो जी, तुसी राजनीतिक खेतर लै लो, समाजिक खेतर लै लो, आर्थिक खेतर लै लो, रेडियो अपना रोल बहुत वधिया तरीके नाल निभा रहा है, बहुत ही एस्टैबलिश है रेडियो। जे असीं ये कहिए कि रेडियो सुनदा कौन है, नहीं जी, तुसी मतलब है जुड़ के देखो कि अज पूरी दुनिया रेडियो सुन रही है, साडे आकाशवाणी जलंधर दे प्रोग्राम अमेरिका विच सुने जा रहे हैं। और मैंने एक इंसीडेंट याद आ रहा शीतल, एक सवेरे साडा आराधना प्रोग्राम होंदा जिस विच शब्द कीर्तन लगाना होंदा है और असी उहदे नाल नाल कंपेयरिंग करनी होंदी है, और मैं कंपेयरिंग कीती, आराधना प्रोग्राम शुरू किया तो शब्द लगाया मैं, मैं शब्द तो शायद नहीं याद, पर एक मैनू मैसेज आया मेरे मोबाइल ते, तो मैं नालों पढ़िया तो उस लिखा सी भैन जी बहुत ही वधिया शब्द लगाया, मज़ा आ गया सुन के, तो मैं क्या भैन जी तुसी अमेरिका तो वापस आ गए हो, कहिंदे नहीं जी असी अमेरिका ही तुहाडा प्रोग्राम सुन रहे हैं। सच पुछो शीतल, वो पल मेरे लिए बड़े ही रोमांचित सन, और मैं मतलब है सोचन लग पी कि सानू तो बड़े ध्यान नाल प्रोग्राम करने चाहिए, सानू सारी दुनिया सुन रही है, सानू कित्थे कित्थे लोग बैठ के सुन रहे हैं, तुसी देखो दूसरे पासे फौजी
ਜੀ ਵੀਰ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮੈਨੂੰ ਕਈ ਵਾਰੀ ਕਾਲ ਆਉਂਦੇ ਸੀ ਜਾਂ ਮੈਸੇਜ ਆਉਂਦੇ ਸੀ ਕਿ ਮੈਡਮ ਤੁਹਾਡਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਤੁਹਾਡੇ ਗੀਤ ਸਾਨੂੰ ਸੁਣ ਕੇ ਨਾ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਪਰਿਵਾਰਾਂ ਦੇ ਨੇੜੇ ਹਾਂ ਕਿਉਂਕਿ ਮੇਰੀ ਆਦਤ ਸੀ ਕਿ ਫੌਜੀ ਵੀਰਾਂ ਲਈ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਕੰਪੇਅਰਿੰਗ ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਡਾ ਆਰਮੀ ਬੈਕਗਰਾਊਂਡ ਸੀਗਾ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਸੀ ਕਿ ਫੌਜੀ ਵੀਰਾਂ ਦੀ ਕੀ ਸਮੱਸਿਆਵਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਅਤੇ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਰਿਲੇਟਡ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪਰਿਵਾਰਾਂ ਨਾਲ ਜੁੜੀਆਂ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਸਾਡੀ ਸੁਰੱਖਿਆ ਲਈ ਆਪਣੇ ਪਰਿਵਾਰਾਂ ਤੋਂ ਦੂਰ ਬੈਠੇ ਨੇ ਉਹ ਭਾਵਨਾ ਹਮੇਸ਼ਾ ਮੇਰੇ 'ਚ ਰਹੀ ਔਰ ਮੈਂ ਉਹ ਆਪਣੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮਾਂ 'ਚ ਉਸਨੂੰ ਉੜੇ ਲਿਆ ਉਹ ਲੋਕਾਂ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਾਇਆ ਔਰ ਮੈਨੂੰ ਫੌਜੀ ਭਾਈਆਂ ਦੇ ਫੋਨ ਆਉਂਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਕਿ ਮੈਂ ਮੈਡਮ ਤੁਹਾਡਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸੁਣ ਕੇ ਸਾਨੂੰ ਐਂ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਪਰਿਵਾਰਾਂ ਦੇ ਬਹੁਤ ਨੇੜੇ ਬੈਠੇ ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡਾ ਧਿਆਨ ਰੱਖਦੇ ਹੋ ਮਤਲਬ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਭਾਵਨਾਤਮਕ ਤੌਰ 'ਤੇ ਮਜ਼ਬੂਤ ਕਰਦੀਆਂ ਨੇ ਔਰ ਸਾਨੂੰ ਇੱਕ ਦੂਸਰੇ ਨੂੰ ਜੋੜਦੀਆਂ ਨੇ ਬੜਾ ਹੀ ਪਿਆਰਾ ਰਿਸ਼ਤਾ ਬੜਾ ਹੀ ਪਿਆਰਾ ਰਿਸ਼ਤਾ ਜੋੜਦਾ ਆਕਾਸ਼ਵਾਣੀ ਚਲਾਉਂਦਾ ਆਪਣੇ ਸੁਣਨ ਵਾਲਿਆਂ ਨਾਲ ਮੈਮ ਜਿੱਦਾਂ ਇੰਨਾ ਟਾਈਮ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਾ ਮੈਂ ਰੇਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਈ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਕੀਤੇ ਇੰਟਰਵਿਊਜ਼ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਬਹੁਤ ਕਈ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਕੀਤੀਆਂ ਕੋਈ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੋਇਆ ਕਿ ਕਦੀ ਕਿਸੇ ਨੇ ਇੰਟਰਵਿਊ ਨੂੰ ਦੇਣ ਵੇਲੇ ਬੜਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤੰਗ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਕੀਤਾ ਹੋਵੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬੜੀ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਆਈ ਹੋਵੇ ਇੰਟਰਵਿਊ ਲੈਣ ਦੇ ਸਮੇਂ ਕੁਛ ਇੱਦਾਂ ਅੱਛਾ ਰੇਡੀਓ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਜ਼ਮੀਨ ਹੈ ਨਾ ਧਰਤੀ ਹੈ ਜਾਂ ਸਾਡਾ ਸਟੂਡੀਓ ਕਹਿ ਲਈਏ ਇੰਨਾ ਸ਼ਾਂਤ ਮਾਹੌਲ ਹੈ ਮੈਡੀਟੇਸ਼ਨ ਟਾਈਪ ਜਾਂ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਮੈਡੀਟੇਸ਼ਨ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਜੀਵਨ 'ਚ ਸਾਡੇ ਜੀਵਨ 'ਚ ਭੱਜ ਦੌੜ ਬੜੀ ਹੈ ਪਰ ਜਿਉਂ ਹੀ ਤੁਸੀਂ ਸਟੂਡੀਓ 'ਚ ਐਂਟਰ ਕੀਤੇ ਅਤੇ ਇੱਕ ਅਲੱਗ ਮਾਹੌਲ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਡੀਟੇਸ਼ਨ ਵੱਲ ਲੈ ਜਾਂਦਾ ਸੋਚ ਤੁਹਾਡੀ ਕੰਸਨਟ੍ਰੇਟ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਇੰਟਰਵਿਊ ਕਰਨਾ ਚਾਹੇ ਉਹ ਕਿਸੇ ਵੀ ਖੇਤਰ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧ ਰੱਖਦੀ ਹੈ ਬਹੁਤ ਸਾਰਾ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਹੈ ਪਰ ਇਸ ਵੇਲੇ ਸਮੇਂ ਦੇ ਮੁਤਾਬਿਕ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ ਕਿ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਬਜ਼ੁਰਗ ਵੀ ਆਏ ਬੱਚੇ ਵੀ ਆਏ ਭੈਣਾਂ ਵੀ ਆਈਆਂ ਬਹੁਤ ਹਾਈਲੀ ਐਜੂਕੇਟਡ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲੋਂ ਘੱਟ ਪੜ੍ਹੇ ਲਿਖੇ ਸੀ ਪਰ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਇਹ ਸੀਗਾ ਕਿ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਮਾਈਕ ਸੀਗਾ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਇੱਕ ਜੋ ਹੈ ਮਜ਼ਬੂਤ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਇਰਾਦਾ ਸੀਗਾ ਅਤੇ ਕੋਈ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਆਈ ਅਤੇ ਕਈ ਵਾਰੀ ਇਹ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਮੰਨ ਲਓ ਕੋਈ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਉਮਰਾਂ ਦੇ ਪੈਂਡੇ ਇੱਕ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੈ ਜਿਸ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਸ਼ਖਸੀਅਤਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਸੀ ਜਿਹਨਾਂ ਕੋਲ ਜੀਵਨ ਦਾ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਸੀਗਾ ਪੂਰੇ ਜੀਵਨ ਦਾ ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਗੱਲ ਯਾਦ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਇੱਕ ਆਰਮੀ ਪਰਸਨ ਆਏ ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਬ੍ਰਿਗੇਡੀਅਰ ਰਿਟਾਇਰ ਹੋਈ ਸੀ ਆਪਣੇ ਜੋਬ 'ਚੋਂ ਔਰ ਮੈਨੂੰ ਬੜਾ ਮੇਰਾ ਮਨ ਗਦਗਦ ਹੋ ਗਿਆ ਕਿ ਅੱਜ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਨੀ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਸੀ ਕਿ ਮੇਰੇ ਫਾਦਰ ਮੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਬੈਠੇ ਨੇ ਔਰ ਆਪਣੇ ਜੀਵਨ ਦੇ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਸਾਂਝੇ ਕਰਨਗੇ ਅਤੇ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਫਾਰਮਲ ਗੱਲ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਆਪਾਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਆਪਣੀ ਤਿਆਰੀ ਕਰ ਲਈਏ ਅਤੇ ਫਿਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਪਾਂ ਇੰਟਰਵਿਊ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਹੁਣ ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਨਾਮ ਸੀਗਾ ਜੀ ਸੋਢੀ ਸਾਹਿਬ ਸ਼ਾਇਦ ਸੀਗੇ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਤੋਂ ਅਤੇ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਮੈਡਮ ਮੈਂ ਬੜਾ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਮੈਂ ਬੜਾ ਟੈਨਸ਼ਨ 'ਚ ਹਾਂ ਕਿ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੋਏਗੀ ਇੰਟਰਵਿਊ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਜਗ੍ਹਾ ਹੈ ਨਾ ਇਹ ਬੜੀ ਕੂਲ ਹੈ ਇੱਥੇ ਸਭ ਕੁਝ ਤੁਹਾਡੇ ਮਾਇੰਡ 'ਚ ਜੋ ਤੁਸੀਂ ਜੀਵਨ 'ਚ ਆਪਣੇ ਪਿਛਲੇ 'ਚ ਕੀਤਾ ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਆਪਾਂ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਨਾ 20 ਮਿੰਟਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੋਟਾ ਮੋਟਾ ਹੈ ਨਾ ਘਬਰਾਉਣਾ ਨਹੀਂ ਜਿੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਕਹੋਗੇ ਆਪਾਂ ਰੁਕ ਜਾਵਾਂਗੇ ਜਿੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਗਲਤ ਵੀ ਬੋਲ ਜਾਂਦੇ ਹੋ ਕੁਛ ਉਹ ਅਸੀਂ ਐਡਿਟ ਕਰ ਦਿਆਂਗੇ ਹੈ ਨਾ ਮਤਲਬ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਿਲਕੁਲ ਕੂਲ ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਤੁਸੀਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰੋ ਆਪਾਂ ਕੋਈ ਦਿੱਕਤ ਹੀ ਨਹੀਂ ਔਰ ਤੁਸੀਂ ਸ਼ੀਤਲ ਮੰਨਿਓ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਈ ਵਿੱਚ ਉਹ ਬੜੇ ਇਮੋਸ਼ਨਲ ਵੀ ਹੋਏ ਆਪਣੀਆਂ ਪੁਰਾਣੀਆਂ ਯਾਦਾਂ ਲੈ ਕੇ ਆਪਣੇ ਪਰਿਵਾਰਾਂ ਨੂੰ ਯਾਦ ਕਰਕੇ ਪਾਰਟਨਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਇਸ ਜੀਵਨ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਸਨ ਇਸ ਦੁਨੀਆ 'ਚੋਂ ਚਲੇ ਗਏ ਸਨ ਮਤਲਬ ਆਰਮੀ ਪਰਸਨ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਜੀਵਨ ਹੈ ਨਾ ਉਹ ਪੂਰਾ ਜੀਵਨ ਘਰੋਂ ਬਾਹਰ ਹੀ ਨਿਕਲ ਜਾਂਦਾ ਅਤੇ ਜਦੋਂ ਘਰ ਮੁੜਦਾ ਹੈ ਨਾ ਤਾਂ ਉਹਨੂੰ ਕੋਈ ਪੁੱਛਣ ਵਾਲਾ ਹੋਵੇ ਕਿ ਉਹਨੇ ਪਿਛਲਾ ਜੀਵਨ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬਿਤਾਇਆ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਉਹਦੇ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸਿਸ ਰਹੇ ਤਾਂ ਉਹਦੇ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਰਿਵਾਰਡ ਉਹਦੇ ਲਈ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਔਰ ਮੈਨੂੰ ਉਹ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਲੱਗਾ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਖੁਦ ਬੜੀ ਇਮੋਸ਼ਨਲ ਟੱਚ ਮੇਰਾ ਰਿਹਾ ਔਰ ਮੈਂ ਬੜੇ ਕੂਲ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਾ ਸ਼ੀਤਲ ਕਿ ਕਦੋਂ ਵੀ 25 ਮਿੰਟ ਨਿਕਲ ਗਏ ਔਰ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਰੋ ਰੋ ਕੇ ਅੱਖਾਂ 'ਚ ਅੱਥਰੂ ਸਨ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਔਰ ਖੁਦ ਮੈਂ ਬੜੀ ਭਾਵੁਕ ਸੀ ਉਸ ਵੇਲੇ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕੀਤੀ ਔਰ ਜਦੋਂ ਇਹ ਇੰਟਰਵਿਊ ਗਈ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀ ਕਾਲਸ ਮੈਨੂੰ ਆਈਆਂ ਫੌਜੀ ਵੀਰਾਂ ਦੀਆਂ ਕਿ ਬਹੁਤ ਹੀ ਵਧੀਆ ਲੱਗਾ ਤੁਸੀਂ ਬਹੁਤ ਅੱਛੇ ਸਵਾਲ ਪੁੱਛੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਨੂੰ ਇੰਝ ਲੱਗਦਾ ਤੁਹਾਡੀ ਫੈਮਿਲੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਆਰਮੀ ਬੈਕਗਰਾਊਂਡ ਹੈ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜੀ ਹਾਂ ਮੇਰੀ ਮੈਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਆਪਣੇ ਫਾਦਰ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਯਾਦ ਰੱਖਿਆ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਬੜੇ ਅੱਛੇ ਸੰਸਕਾਰ ਦਿੱਤੇ ਕਿ ਕਿਸੇ ਵੀ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਨੂੰ ਨੀਵਾਂ ਨਾ ਸਮਝੋ ਕਿਸੇ ਵੀ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਨੂੰ ਘੱਟ ਨਾ ਸਮਝੋ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਨਾਲ ਬੈਠਦੇ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦੇ ਹੋ ਉਹਦੇ ਅੰਦਰ ਕੀ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਔਰ ਕਿੰਨਾ ਉਹਦੇ ਅੰਦਰ ਇੱਕ ਐਸਾ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਸਾਂਝੀ ਕਰ ਸਕਦਾ ਔਰ ਤੁਹਾਡੇ ਜੀਵਨ ਵਿੱਚ ਮਾਰਗਦਰਸ਼ਨ ਕਰ ਸਕਦਾ ਚੀਜ਼ਾਂ ਮੈਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਯਾਦ ਰੱਖੀਆਂ ਔਰ ਸ਼ੀਤਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਯਾਦ ਹੋਣਾ ਅਸੀਂ ਵੀ ਇਕੱਠੇ ਬਹੁਤ ਦੇਰ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਅਤੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਤੁਹਾਡੇ ਵਰਗੇ ਬਹੁਤ ਬੱਚੇ ਜਿਹੜੇ ਆਉਂਦੇ ਸੀ ਬਹੁਤ ਕੁਝ ਸਿਖਾਉਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੀਦੀ ਸੀ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਬਹੁਤ ਕੁਝ ਸਿੱਖੀਦਾ ਸੀ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਸੀ ਕਿ ਇਹ ਵੀ ਸਾਡਾ ਨਵਾਂ ਜੀਵਨ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਚਿਣਿੰਗ ਹੈ ਕੁਝ ਕਰਨ ਦੀ ਉਹ ਚਿਣਿੰਗ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ 'ਚ ਮਹਿਸੂਸ ਕੀਤੀ ਅਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਬੜੇ ਮਤਲਬ ਹੈ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਮਾਹੌਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਯਾਦ ਹੋਣਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਬੜੇ ਖੁਸ਼ ਰਹੀਦਾ ਸੀ ਮਤਲਬ ਉਸ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਘਰ ਦੀਆਂ ਸਮੱਸਿਆਵਾਂ ਹਰ ਇੱਕ ਦੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਉੱਪਰ ਨੀਚੇ ਚੱਲਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਪਰ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਆਕਾਸ਼ਵਾਣੀ ਜਲੰਧਰ ਦੇ ਗੇਟ ਤੋਂ ਐਂਟਰ ਕਰ ਗਏ ਤਾਂ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਪਿੱਛੇ ਰਹਿ ਜਾਂਦਾ ਸੀ ਸਿਰਫ ਅਤੇ ਸਿਰਫ ਸਾਡਾ ਬਹੁਤ ਹੀ ਪਿਆਰਾ
बहुत ही प्यारा माइक दोस्त जिहड़ा जिहदे विच सारा कुछ अपना जो साडियां भावनावां ने जो साडी सोच है ओह सी उहदे नूं मतलब है उहनूं शेयर कर लैंदे सी। बिल्कुल, जिवें कि तुसीं कहा कि जिहड़ा भी कोई एक्सपीरियंसड परसन आंदा सी चाहे लाइफ नाल उहदे कोल बहुत अहम गल्लां हुंदियां जिहड़ियां असीं सिखदे सी। तुहाडे तों मैं सिखणा है, ईवन जिहड़े सानूं दर्शक देख रहे ने उहदे विच बहुत सारियां इदां दियां लेडीज़ वर्किंग होणगियां, नो डाउट। मैं ये नहीं कहूँगी कि वो रेडियो या टीवी खेतर नाल जुड़ियां होणगियां, होर भी कई तरह के अदारे ने जिथे औरतां काम करदियां ने। जदों मैरिड औरत हुंदी है एक, उहनूं घर दियां बहुत टेंशनां हुंदियां ने, परेशानियां हुंदियां ने, उहदे चों निकल के उहने काम काज भी करना हुंदा है। तुसीं की कहोगे कि किस तरह वो इन चीज़ों ने, क्योंकि देखो आकाशवाणी जिवें तुसीं कह रहे हो कि गेट के अंदर एंटर करते एक पॉजिटिविटी है, पर कई इधर ऑफिस होंगे ने जिथे ये चीज़ नहीं मिलती पर काम करना पैंदा, तो उन्हां औरतां नूं किवें अपनी लाइफ नूं बैलेंस करना चाहिए। शीतल जी, बहुत ही वधिया थोड़ा सवाल है, और मैं अपने एक्सपीरियंस तो ये कहनी हाँ कि थोड़ी एज ग्रुप के बच्चे भी साढ़े को आस पास बहुत सन, साढ़े को बहुत महान शख्सियत आई हैं जिन्होंने असी गलबात की, जिन्हों के जीवन तो बहुत कुछ सीखा। हमेशा मैं हर औरत नूं हर बेटी नूं जीनियस वूमन कहनी हाँ, क्योंकि अज उहदा जिहड़ा खेतर है ना बड़ा वास्ट हो गया और उन्हां दी तरक्की देख के मन खुश हुंदा बहुत। पर एक मेरे हमेशा अंदर ये गल चलती रहती है कि इत्थों तक पहुँचने लई उहनूं किन्ना संघर्ष करना पिया होएगा। ये संघर्ष सिर्फ वो जानती है या जिहड़ा उहदा सहयोग करते हैं वो जानते हैं, जिहड़े सच्ची मुची उहनूं समझते हैं, चाहे वह थोड़ा हसबेंड है, चाहे वह थोड़ा पेका परिवार है, सहुरा परिवार है। एक गल शीतल मैनूं होर याद आउंदी है कि जे औरत औरत दा सहयोग करन लग जाए, मनो बिल्कुल मनो 100%, तो फिर दुनिया की कोई ताकत नहीं कि औरत केड़ा किला सर नहीं कर सकती, चाहे वह घर दे विच होए चाहे वह बाहर होए। जे आप औरत नूं माइनस कर दिए ना घर विचों, बाहर की गल मैं बाद च करांगी, जे आप उन्हूं माइनस कर दिए तो साढ़े परिवार जीरो ने, साढ़े बच्चे जिहड़े ने उन्हां नूं मावां ही पालदियां पोसदियां ने, उन्हां दी छोटी छोटी गल दा ध्यान रखदियां ने। हसबेंड सपोर्टिंग होंदे ने फाइनैंशली, दोनों अजकल दोनों सपोर्ट कर रहे ने, पर औरत जो कि क्योंकि उहदे कोल थोड़ी फिजिकल जिहड़ी उहदी आपां कह लईए बणतर हो रहा है ना, उहदी सोच हो रहा है, इमोशनल बड़ी जल्दी हो जाती है, अपने परिवार नाल बहुत चंगी तरह जुड़ी हुंदी है, पर उहदे नाल नाल उहदा एक बाहर सर्कल बन जाता जिहदे नाल उह जुड़ जाती है, जिहदे नाल उह बैठ के अपना बहुत कुछ शेयर कर लैंदी है, बहुत कुछ समा जिहड़ा उह बाहर बिताउंदी है। तो उहनूं सपोर्ट करिए, आओ आपां रल मिल के ये देखिए कि जिहड़ी औरत अपने घर बार नूं भी ठीक रख रही है, अपने परिवार नूं ठीक रख रही है, कल्ले कल्ले मैंबर दा ध्यान रख रही है, बाहर दे नाल तालमेल बनाया है और पैसा भी कमा के लिया रही है, और उन्हें पूरा सहयोग दिए, उन्हें इमोशनली इन्ना स्ट्रोंग कर दिए कि कोई उन्हें इमोशनली ब्लैकमेल ना कर सके, कोई उन्हें कमज़ोर ना कर सके, वो अपने आप को कभी भी कमज़ोर ना समझे। जदों उन्हें शीतल घरों सपोर्ट मिलेगी ना एक बेटी नूं, तां कोई ऐसी ताकत नहीं जिहड़ी उन्हें बाहर कमज़ोर कर सके जां उसदे इरादियां नूं ढा सके। इरादे उहदे मर्द नालों ज़्यादा मजबूत ने, बस उन्हें थोड़ी जी मॉरल सपोर्ट की जरूरत होंदी है और वो मनो सपोर्ट करन दी लोड़ होंदी है, ना कि उन्हें आपां ताने देइए मेहने देइए कि भाई तू अज बार लेट हो गई। उन्हें पुछो कि वो लेट क्यों हो गई, उहदा सफ़र किस तरह का सीगा, अज का दिन उहदा किस तरह का बीतिया, अज वो किस तरह मतलब है ऑफिस तो चल के घर तक किस तरह पहुँची, कितना ट्रैफिक है रस्ते। और औरत जिहड़ी है ना जदों ऑफिस तो चलती है तो घर बारे सोचना शुरू कर दी कि अज घर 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 विच कि चीज़ चाहिए किहड़े किहड़े बंदे नूं, ठीक है, और जदों घरों चलती है तो घर का सारा निपटा के हर बंदे की जरूरत पूरी करके फिर वो जाती है अपने ऑफिस, तो रस्ते सोचती जाती कि शाम को मैं अपने घर की लैके आना है ना, मेरे घर च की खत्म होया पाया। मैम, तुसीं हमेशा रेडियो नाल पूरी लाइफ तुहाडी जुड़ी रही है, रेडियो च हुंदा है कि सिर्फ सानू लोग सुन रहे ने, जो असी पढ़िया वो असी बोल दिता, कई बार याद कर लिया कई बार नहीं भी, है ना, पर साडे दिमाग च ये चीज़ हुंदी है कि नहीं सानू सिर्फ सुन रहे ने, पर जदों आपां कैमरे अगे आने या टीवी अगे आने फिर हुंदा है कि नहीं सानू हुण देख भी रहे ने, फर्क है ना। तो मैं बहुत बार ये सुनिया है कि कई रेडियो आर्टिस्ट जिन्हां नूं टीवी दे विच जदों कोई मौका मिलता है तो वह घबरा गए, उन्हां नूं मुश्किल आई, उन्हां नूं रेडियो की हैबिट सी, है ना, तो तुहानू कदी इदां लगा कदी महसूस होया? जिहड़ी चीज़ की आदत पै जांदी ना शीतल, बंदा उहदा यूज टू हो जांदा है, पर एक अच्छा आर्टिस्ट जिहड़ा हौली हौली सब चीज़ां सीख जांदा है। आर्टिस्ट बनाए नहीं जांदे, आर्टिस्ट पैदा हुंदे ने, है ना। मैं देखिया कि जे सानू रेडियो ते मौका मिलिया तां बहुत सारी चीज़ां सानू लिख के भी करनियां पैंदियां,
पर बहुत सारी चीज़ें एक्सटेंपोर बोल के सानू ज़्यादा मज़ा आता है, जिस तरह फिल्म म्यूजिक का प्रोग्राम है, भैनों का प्रोग्राम है, तो जो अं इंटरव्यू करते हो बहुत सारे पॉइंट सानू लिखने ही पैंदे ने कि खास उस शख्सियत का सब कुछ जो जीवन में कहना चाहता वो कुछ रह ना जाए, क्योंकि 20 मिनट का समा बहुत थोड़ा समा होंगे जिसमें सारा कुछ दस दे, पर मेन पॉइंट असी लै लें। हुण जदों एक रेडियो आर्टिस्ट जिहड़ा बहुत साल उत्थे काम कर रहा, जदों उहनू कैमरे का सामना करना पैंदा है तो थोड़ी देर तो उहनू लगता है, क्योंकि रेडियो तो सिर्फ तुहानू सुन रहे ने लोग, तुसी अंदर खुद इंजॉय कर रहे हो, थोड़ी आवाज़ दे राही वो महसूस कर रहे हैं कि बंदा बहुत खुश है, है ना। रेडियो ऑन करते ना असी तो बंदा लगता जी बहुत खुश है, देखो कितना प्यारा फिल्म म्यूजिक कर रहा, कितना वधिया बोल रहा है ना, हालांकि उसके जीवन में पता नहीं की चल रहा होंगे, की मुश्किलों उन्हें सार करनिया पैंदियां, पर उन्होंने सारे एक पासे रख के ना वो थोड़ा मनोरंजन कर रहा, थोड़े तक जानकारी पहुँचा रहा। हुण जदों तुसी आकाशवाणी तो टीवी ते मूव करोगे ना, तो थोड़ा देर फर्क पैंदा, पर जो एक तुसी अच्छे आर्टिस्ट के तौर पर स्थापित हो जाने हो, तुहानू जिस तरह तुसी हुणे दस रहे सी कि रेडियो ते काम करन दा मैडम अपना मजा है, पर जदों मैं टीवी दा सामना कीता मैनूं थोड़ी जी मुश्किल आई सी, पर हुण मैनू किते भी बिठा दिओ मैं बहुत अच्छा प्रोग्राम कर लैनी हां। सो एक्सपीरियंस जिहड़ा ना वो बंदे नूं मेन एक्सपीरियंस मेक्स मैन अ परफेक्ट मैन, सो एक्सपीरियंस दे नाल नाल सब कुछ है, और एक बहुत वधिया आर्टिस्ट जिहड़ा वो किते ना किते जित प्राप्त कर लैंदा, स्थापित हो जांदा कोई भी खेत्र होए। मैम एक क्वेश्चन मैं तुहानू होर ही पुछना है, तुसी ओ टाइम रेडियो नाल पूरा जुड़े रहे जिस टाइम दे सिग्नेचर ट्यून नू सुन के लोकां दे दिन दी शुरुआत होंदी सी, जदों दोपहर दे 2 बजदे सी ते देहाती प्रोग्राम दी सिग्नेचर ट्यून तो लोकां नू पता लगदा सीगा कि 2 बज गए ने हुण मौसम दी जानकारी असीं सुननी है, शाम दे 6:30 बजे जदों फिर टोन ट्यून वजदी सी देहाती प्रोग्राम दी पता लगदा सी शाम दे 6:30 हो गए ने। सो इस तरह लोग जुड़े हुए सी रेडियो दे नाल, समां उहनां ने बन्निया होया सीगा, पर अज दे टाइम दे विच जिहड़ा बहुत ज़्यादा बदलाव आ गया, चलो बदलाव हर किसी नूं पसंद भी हुंदा चंगा भी हुंदा, पर कंपीटिशन बहुत ज़्यादा है रेडियो का, बहुत तरह के FM अवेलेबल ने सुनने के लिए, हुण लिसनर जड़ी है लिसनर है जड़ा उन्दे कोल ऑप्शनस बहुत ज़्यादा ने, किस नज़रिए ना तुसी देखदे हो इस चीज़ नूं? शीतल जी, जे मैं पिछले तकरीबन 50 साल की गल करा तो मेरे फादर साहब न क्योंकि आर्मी से समय के पाबंद होना पैंदा सी उन्हां नूं, ते रेडियो के प्रोग्रामां नाल उह घड़ी मिलाया करदे सी, रेडियो के प्रोग्राम सुन के आप तैयार होना शुरू होंगे सी, फिर उस तो बाद अपनी ड्यूटी पर चले जाते हैं, एक छोटी जी गल। दूसरा साढ़े जोड़े किसान भीर से घर में वो जो दिहाती प्रोग्राम हों अपने प्रोग्राम जोड़े ने बाकी छड़ के छड़ना नहीं पैंता, मतलब थोड़ा जहा उस अलग होकर रेडियो कोल डा के नालों नाल प्रोग्राम सुनते हैं, और उन्होंने पता 6:30 बज गए बहुत प्यारे प्रोग्राम ने साडे आकाशवाणी के। तुसी जिहड़ा सवाल किया कि अज का समा जिहड़ा बदल गया, पर मैं ये सोचती हूँ कि आकाशवाणी जलंधर या ऑल इंडिया रेडियो की जगह आज होर ज़्यादा मजबूत हो गई है, क्योंकि डिजिटलाइजेशन होने नाल बहुत सारे प्रोग्राम चेंजेस होने नाल FM दे आने नाल असी हर बंदे की पहुँच जिहड़ी है ना वो रेडियो तक हो गई है। आज तुसी देखो कि मोबाइल साडी जेब विच है, सारी पूरी दुनिया के रेडियो से उत्ते सुन सकते हैं, है ना। पर जिहड़ी तुसी गल कीती है ना कि हर 10 साल बाद जनरेशन चेंज हो जाती है, सोच चेंज हो जाती है, उन्होंने एक बड़ा कंपीटिशन है, बल्कि उन्होंने एक बड़ा इस वेले चैलेंज है कि वो अपने आप में इत्थे स्थापित किस तरह करन। रेडियो स्थापित है, ठीक है, होर प्राइवेट रेडियोज़ बहुत आए ने, उन्होंने विच आर्टिस्ट भी बहुत अच्छे आए ने, पर ऑल इंडिया रेडियो की साख जिहड़ी है ना बहुत ज़्यादा मजबूत है, जिहड़ी कदे भी घट नहीं हो सकती। हुण जिहड़ा साडे रहन सहन विच साडा लाइफ स्टाइल चेंज आया उहदे करके मैनूं लगदा है कि नवीं जनरेशन लई बहुत वड्डे वड्डे चैलेंजेस हैगे ने, उहनां नूं उस हिसाब नाल ढालना। एक होर गल जिहड़ी ना बच्चों के संस्कारां की कमी जिहड़ी है वह आ रही है, पर ऑल इंडिया रेडियो ने अपना बहुत वधिया रोल निभाया है बच्चे नूं संस्कारी बनाउण विच, बच्चे नूं अपनी जमीन नाल जुड़े रहण विच। मैम रेडियो का कोई इदा का खट्टा मिठा एक्सपीरियंस जरा तो सू तमाम उम्र याद रहेगा कोई इदा का? शीतल जे तुसी गल करो तो बहुत सारे एक्सपीरियंसिस है मेरे को जो मैं थोड़े शेयर कर सकती हाँ, पर मैं एक मेरे बहुत प्यारे प्रोग्राम रहे ने जिन्हों में एक मैं सवेरे सवेरे प्रोग्राम मॉर्निंग इनफॉर्मेशन का प्रोग्राम होंगे वो मैं वो तकरीबन 20 साल किया, और उसके लिए थोड़ी तैयारी तुहानू करनी पैंदी है, हर प्रोग्राम लई जिहड़ा होमवर्क करना पैंदा। तो मैनू याद है कि एक बार साढ़े ना प्रोग्राम हैड मैडम संतोष ऋषि जी ने सानू मैनू आवाज लगाई, कहिंदे कमलेश जरा मेरे को आ मेरे ऑफिस दे विच, ते मैं थोड़ी घबराई गई, मैं कि शायद कोई फॉल्ट हो गया या कुछ हो गया, तो मैं जाके
अंदर गई तो मैं खड़ी हुई तो सामने सुरिंदर छिंदा जी जो बहुत ही वड्डे आर्टिस्ट ने है ना पंजाब के, वो खड़े हो गए मैं देख के, कहते आ लो जी है साड़ी कमलेश मैडम ने, कहते मैडम मैं तुहाड़ा प्रोग्राम कदे नहीं मिस करता, मैं पूरी दुनिया घूमिया पर मैं तुहाड़ा प्रोग्राम कदे नहीं मिस करता जे मैं इंडिया होवां। तुसीं बहुत दिल तो गल करते हो, बहुत रूह तो गल करते हो, बड़ी जमीन नाल जुड़ी गल करते हो। देखो माइक एक ऐसी सेंसिटिव चीज़ है जिहड़ी तुहाडियां अंदर दियां भावनावां नूं लोकां नाल जोड़दी है, है ना, और वो रिश्ता बना देंदी है जिहड़ा ता उमर जिसनों मैं इंजॉय करती रहांगी। और मेरे लिए बड़ा एक बहुत ही प्यारा समा सी जदों सुरिंदर छिंदा जी ने मैडम को बुला के मैंने दसिया कि तुहाडा प्रोग्राम मैं सुनदा, तो इस तरह के लखां लिसनर होणगे जिहड़े बोलते नहीं, बहुत सारे कॉल सानू आते हैं, बहुत सारे मैसेजिज आते हैं जिन्हां सानू एक हलाशेरी मिलती है, उन्हां असीं ये नहीं कि हुण बस साडा काम खत्म हो गया, बल्कि आर्टिस्ट लई चैलेंज हो जाता कि उस तो भी वधिया प्रोग्राम करे, वो अपने लोगों नाल जुड़िया रहे, कि उहदी छवि खराब ना हो जाए, है ना। इस करके तो आप जो मिलते रहेंगे बहुत सारे शेयर्स, मैं कुछ लिखना चाहनी हाँ कि जो मैं आकाशवाणी तो सीख्या जीवन में स्ट्रगल करते हुए तो आ चढ़ा जीवन भी देखते दे, पर आकाशवाणी ने मैनु जीवन दिता, मेरी साहां विच वसिया आकाशवाणी जलंधर, जिहड़ा मैं आखिरी दम तक जिसनों याद रखांगी, उत्थों दे काम करन वाले मेरे साथी, उत्थों दे मेरे जिहड़े तुहाडे वर्गे बच्चे जिन्हां नाल असीं बहुत सारे काम इकट्ठे कीता, और वो वेड़ा जिथे पेड़ पौधे जिन्हां दी असीं ताज़ी हवा लैके कोविड के दिनों विच है ना बहुत काम किया, सारे ऑफिसिज बंद हो गए पर मीडिया ने अपना बहुत मजबूत रोल निभाना सी, लोगों तक जानकारी पहुँचानी सी, तो उन्हां दिनों विच भी असीं उन्हां पेड़ां थले साह लैके ते असी अंदर स्टूडियो जाके अपना जो भी काम करना हुंदा सी करीदा सी, और सानू खुशी मिलदी सी और असी तंदुरुस्त रहे, लोग बीमार होए पर असी तंदुरुस्त सीगे, साडे अंदर एक मजबूती सी, साडे अंदर एक चाह सी काम करन दा, साडे अंदर एक मतलब बहुत ज़्यादा सानू हलाशेरी सी साडे ऑफिसर्स वल्लों कि काम करना पैना सानू। मैम तुसी कई तरह के लोगों को मिले पूरी अपने जॉब के दौरान, जिदे विच कई गायक भी सीगे, कई बार लिटरेचर ना जुड़े लेखक पोएट कई तरह के, कदी उन्हां नूं मिल के अपने अंदर आया कि मैं भी कुछ लिखा? बहुत ही प्यारे प्यारे कवि साडे कोल आए जिन्हां नूं इंटरव्यू करके जिन्हां दे जीवन बारे जान के लगदा सी कि एक बंदा इन्ना काम कर सकदा जीवन च, है ना, सानूं लगदा सी इस तरह कुछ भी नहीं किया, पर हाँ मैनूं लिखण दा मौका तो नहीं मिलिया। हुण मैं कोशिश कर रही हाँ कि जिस तरह मैं रिटायर होना सी ना, तो थोड़ा जिहा मैं उदों लिखना शुरू किया कि मैं जिहड़ा अपनियां भावनावां सारयां नाल सांझियां कर सकां, मैं शुरुआत मेरी हो चुकी है, पर ज्यों ज्यों समां देगा परमात्मा मैनूं मेरी सेहत ठीक रहेगी तो मैं जो मेरे अंदर है आकाशवाणी बारे मैं लिखना शुरू करांगी जरूर। और जो मैं हुण तक लिखिया मैं तुहानूं थोड़े जिहे शब्दां शेयर करना चाहनी हाँ, जिस तरह कि मैं पिछला समा जो याद करा जो मैं आकाशवाणी के बेड़े च कदम रखिया सी उदों दा ते हुण तक दे सफ़र बारे मैं कुछ कहना चाहनी है कि रिश्ता नहीं था कोई जिंदगी थी गुम मेरी, रिश्ता नहीं था कोई जिंदगी थी गुम मेरी, टूटे थे पंख मेरे आप सब आए मेरी जिंदगी में बनकर अनोखी डोर, कानों में चुपके से कहा हम सब तुम्हारे साथ हैं, सपनों से धुंध में खोई सी पा गई जीवन नया, गुनगुनाते गीतों में ढलकर श्रोता से बन गई वक्ता, दुनिया का सबसे बड़ा नियम परिवर्तन, याद है मुझे वो पल जब पहली बार मैंने धड़कते दिल, जब मैंने पहली बार, दुनिया का सबसे बड़ा नियम परिवर्तन, याद है मुझे वो पल जब पहली बार मैंने धड़कते दिल से कांपती टांगों के साथ जुलाई 1992 में आकाशवाणी के प्रांगण में कदम रखा था, नहीं जानती थी क्या होगा, खैर ईश्वर की इच्छा थी मेरा सिलेक्शन हुआ और जीवन में आया परिवर्तन, एक ही पल में श्रोता से वक्ता बन गई। मेरे पिताजी फौज में सिग्नल्स में थे जहां उनका वास्ता सबसे ज़्यादा रेडियो से था, बचपन से ही ना जाने क्यों मुझे इस रेडियो से प्यार हो गया था, नहीं जानती थी यही प्यार आगे चलकर मेरा करियर बन जाएगा, पहले दिन डरी डरी सी सहमी सी जब माइक के सामने आई तो पता नहीं डर कहाँ चला गया, मैं माइक से बातें करने लगी, सफ़र चलता रहा, लोग मिलते रहे, कारवां बनता गया, कुछ बातें सिखा गया, कुछ अनुभव दे गया, खट्टे मीठे अनुभवों के साथ आप सबके सहयोग के साथ दिन प्रतिदिन आगे बढ़ने लगी, फिर परिवर्तन, आज फिर परिवर्तन का नियम लागू हुआ और फिर से वक्ता से श्रोता बनने जा रही हूँ, इस बार आप सबके साथ एक ऐसी डोर से
बंध चुकी हूँ, इसे तोड़ना मुश्किल है। ये डोर सहयोग की, प्यार की, विश्वास की। आप सबका दिल से धन्यवाद करती हूँ। आशा करती हूँ आप मुझे अपनी दुआओं में याद रखेंगी। मैं भी प्यार से आप सबके प्रोग्राम सुनकर आपके साथ जुड़े रहना पसंद करूँगी। बहुत खूब मैम, बहुत खूब। मेरे को कोई शब्द नहीं है कहने के लिए, पर मैं कहूँगी तुसी छोटे जे पैराग्राफ दे विच पूरा अपना एक्सपीरियंस जड़ा नचोड़ के विच दे दिता सानू। किस तरह तुसी एक श्रोता तो वक्ता बने और वक्ता तो फिर श्रोता दा सफ़र तय किया, और इस सफ़र दे विच ना जाने किन्ने अनुभव ने। और अगर साढ़े को समा होए असी तुहाडे सारे अनुभव सुनीए तो मैं लगता साड़ी भी लाइफ दे विचो कई तरह के सानू रस्ते नवे जड़े दिखा सकते ने। जिस तरह एक नवा सफ़र शुरू हो चुका है, ये मैं गाने का बड़ा शौक से कॉलेज टाइम से स्कूल टाइम से मेरे टीचर्स कहते भी कमलेश बुलाओ तो ही समागम पूरा होना। जोड़े मेरे बड़े फेवरेट सोंग से उन्होंने मैं दोबारा हूँ शुरू कराँगी। गाने का शौक है, दो लाइना मैं जाते जाते अपने सुन वाले तक, क्योंकि जीवन जोड़ा है बड़ा ही क्षणभंगुर जीवन है। ये सानू वो सिर्फ वो करना चाहिए जो दूसरे को खुशी दे, जो दूसरों को सहयोग दे। मेरा अपना अनुभव कहता है कि एक गीत जड़ा मैं बहुत ही मेरे दिल के नेड़े है। वैसे तो बहुत सारे गीत ने असी प्रोग्रामा च लगाते सी, पर हूँ मैं एक गीत जड़ा दो लाइना तुम्हें सुनाना चाहवागी। ओहरे ताल मिले नदी के जल में, नदी मिले सागर में, सागर मिले कौन से जल में कोई जाने ना। ओहरे ताल मिले नदी के जल में, नदी मिले सागर में, सागर मिले कौन से जल में कोई जाने ना। ओहरे ताल मिले नदी के जल में, अनजाने होठों पर ये पहचाने गीत हैं, पहचाने गीत हैं। कल तक जो बेगाने थे जन्मों के मीत हैं, जन्मों के मीत हैं वो मितवारे। कल तक जो बेगाने थे जन्मों के मीत हैं, क्या होगा कौन से पल में कोई जाने ना। ओहरे ताल मिले नदी के जल में, नदी मिले सागर में, सागर मिले कौन से जल में कोई जाने ना। ओहरे ताल मिले नदी। बहुत खूब मैम, बहुत अच्छा लग्या थोड़े नाल मिलके, थोड़े नाल गलबात करके। और जाते जाते लास्ट की स्नेहा दोगे लिसनर्स दे लई या लड़कियां दे लई जिहड़ियां इस खेतर दे विच कुछ करना चाहुंदियां ने, नवे बच्चे जिहड़े ऑल इंडिया रेडियो दे नाल जुड़दे ने, सिखदे ने बोलना, की कहना चाहोगे लास्ट? शीतल जी, अज दे बच्चे जिहड़े ने बड़े टैलेंटेड ने, बहुत पढ़े लिखे ने, उन्हां कोल मौके भी बहुत ने, और इन्हां मौक्यां नूं कैश करना भी उन्हां नूं आउंदा है। पर जिहड़े जिहड़े खेतर चों कम कर रही खास करके बेटियां, उन्हां नूं मजबूती नाल, मजबूत इरादियां नाल, क्योंकि उन्हां कोल टैलेंट सब कुछ है, उन्हां कोल सहयोग भी है, और अगे वधन लई उन्हां नूं सिर्फ मजबूत इरादे नाल एक दूसरे का सहयोग करके, एक दूसरे के काम आ के, एक अच्छे आर्टिस्ट की तरह जैलस ना होके, बल्कि एक दूसरे को समझा के आप जो अगे वधदे ने, एक बहुत वड्डा जिहड़ा कदम हुंदा जीवन का, जो बहुत लोग ऐसे तुहाडे नाल जुड़ जाते हैं जो थानू कदे फिर छड़दे नहीं, थोड़े नाल रहिंदे आ, थोड़े दिल नाल जुड़ के रहिंदे, थानू पुछदे आ थोड़ा हाल चाल, दुख सुख भी शामिल हुंदे ने। सो एक कलाकारी इसे च कि जीवन में जीना जिहड़ा ना उन्हां नूं आना चाहिए। बेटियां नूं मैं हमेशा यह संदेश दिंदी हां कि किसी कोलों डरना नहीं। मेरे फादर साहब कहिंदे सी डरना नहीं किसी कोलों, पर गलत काम भी नहीं करना ना। सो ये जड़ा सोच है ना जड़ी, क्योंकि हुण अगे अनपढ़ता हुंदी सी, बच्चियां नूं नहीं पता लगदा सी, बाहर घरों जदों निकलदियां सी बहुत सारे लोग जड़े एक्सप्लॉयट करदे सी, पर हुण बेटियां एक्सप्लॉयट नहीं हुंदियां, हुण उह समझदियां ने कि उन्हां चंगा की है उन्हां लई ते बुरा की है। सो बहुत बहुत शुक्रिया शीतल, तुसी जड़े HSN TV तो तुसी आए मेरे कोल और मेरियां पुरानियां यादां अज फिर ताज़ा कर दित्तियां, बहुत बहुत शुक्रिया। मैं तुहाडा भी धन्यवाद करेंगे, तुसी बहुत एक अच्छे आर्टिस्ट हो और तुसी आर्टिस्ट की भावना समझते हुए
ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮਚ ਮੈਮ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਜੁੜਨ ਦੇ ਲਈ। ਸੋ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਿਆ ਕਿ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਖਾਸ ਮੁਲਾਕਾਤ ਕੀਤੀ ਆਕਾਸ਼ਵਾਣੀ ਤੋਂ ਰਿਟਾਇਰ ਹੋ ਚੁੱਕੇ ਨੇ ਮੈਮ ਕਮਲੇਸ਼ ਜੀ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਖੱਟੇ ਮਿੱਠੀਆਂ ਯਾਦਾਂ ਔਰ ਰੇਡੀਓ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਰਹਿਣ ਦੇ ਨਾਲ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਨੂੰ ਜੀਵਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਰ ਵੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਸਿੱਖਣੀਆਂ ਚਾਹੀਦੀਆਂ ਨੇ ਇਸ ਬਾਰੇ ਵੀ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਜਾਣਦੇ ਹਾਂ। ਸੋ ਤੁਸੀਂ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜੁੜੇ ਰਹੋ HSN TV ਦੇ ਨਾਲ। ਸਪੈਸ਼ਲ ਰਿਪੋਰਟ ਸੀ ਇਹ ਕੈਮਰਾਮੈਨ ਕੁਨਾਲ ਦੇ ਨਾਲ।